अगर आप भी मेरी तरह बिहार से हो तो आपने कभी न कभी आलू का चालू जरूर ट्राई किया होगा। अगर नहीं भी किया है तो इस रेसिपी को देखने की बात कर लेना। तो इसके लिए कटे हुए आलू में टमाटर, प्याज, धनिया पत्ता, हरी मिर्च, चिली फ्लेक्स, टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। फिर कुछ खड़े मसाले को थोड़ी देर तक सौटे करेंगे और इसे अच्छी तरीके से कूट लेंगे। फिर हम इसे बोल में डालेंगे और इमली का पानी डालकर इसे मिक्स कर लेंगे। तो लीजिए, आपने घर पे ही बना लिया ये बहुत ही स्वादिष्ट आलू का चालू। तो जरूर से ट्राई करना, आपको बहुत पसंद आएगा।